दोस्तों इंस्टाग्राम की किसी भी रील में अगर आपको आवाज़ नहीं आ रही है, अगर आप कोई रील अपलोड कर रहे हैं उसमें आवाज़ नहीं आ रही है, या फिर आप रील देख रहे हैं या फिर गैलरी में सेव कर रहे हैं और रील में आवाज़ नहीं आ रही है, कैसे आप ये प्रॉब्लम फिक्स करेंगे आज इस वीडियो में आपको बताने जा रहा हूँ। अगर आप जानना चाहते हैं वीडियो को बिना उसके पूरे आखिर तक ज़रूर देखना। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सभी से एक छोटा सा रिक्वेस्ट है, अगर आपको वीडियो अच्छा लगे, वीडियो से कुछ भी सीखने को मिलता है, ज़रूर उसे वीडियो पे लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन के ऊपर क्लिक करके ऑल पे सेट करना ना भूलें। दोस्तों जब भी आप इंस्टाग्राम पर रील देख रहे हैं और रील के अंदर आपको आवाज़ नहीं आ रही है तो फिर कैसे आप यह प्रॉब्लम रिजॉल्व करेंगे, इस वीडियो के अंदर मैं आपको डिटेल में बताऊंगा। जैसा कि यहाँ पर देख सकते हो, ठीक है, यह प्रॉब्लम कैसे सॉल्व करना ये बताने से पहले आप सभी से छोटा सा रिक्वेस्ट है, ज़रूर से वीडियो पे लाइक करना। आपका लाइक करने से हमें मोटिवेट मिलता है और ये वीडियो को अपने दोस्तों के साथ व्हाट्सएप ग्रुप, फेसबुक ग्रुप जहाँ पर भी उसके शेयर करना ताकि उनके पास भी ये इन्फॉर्मेशन पहुँच सके। दोस्तों इंस्टाग्राम ऐप के ऊपर होल्ड करना है, होल्ड करने के बाद ऊपर एक ऐप इन्फो सिलेक्ट कर लीजिए। सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पर नीचे ऑप्शन है स्टोरेज यूजेस, सिलेक्ट कर लीजिए। क्लियर कैसे करना है ताकि अगर इंस्टाग्राम ऐप के अंदर कोई बग हो वो यहाँ पर ठीक हो जाए, ठीक है। ये आपको क्लियर कैसे करना है, अगर आप चाहो क्लियर ऑल डेटा आप ही कर सकते हो, लेकिन अगर आप क्लियर ऑल डेटा करते हो दोबारा से आपको लॉगिन करना होगा। अगर आपको पासवर्ड नहीं पता अपने इंस्टाग्राम आईडी का तो फिर ऐसे में आपको क्लियर ऑल डेटा नहीं करना है, सिर्फ यहाँ से क्लियर कैसे कीजिए। इस तरह करने के बाद आपको यहाँ से पूरा बैक करना है और फिर अपने फ़ोन के अंदर प्ले स्टोर ओपन कर लीजिए, सर्च के ऊपर क्लिक कीजिए, यहाँ पर सर्च कर लीजिए इंस्टाग्राम। सर्च करने के बाद जैसा आप यहाँ पर इंस्टाग्राम लिख कर सर्च करते हो, चेक कर लीजिए इंस्टाग्राम के अंदर कोई अपडेट तो नहीं आया है, क्योंकि इंस्टाग्राम में रेगुलर अपडेट्स आते हैं, क्योंकि बहुत सारे बग भी आते हैं। जैसे आप यहाँ से इंस्टाग्राम अपडेट कर लोगे ये बग फिक्स हो जाएंगे। जैसा कि यहाँ पर देख सकते हो अपडेट आया है, अभी मैं अपडेट नहीं कर रहा हूँ, लेकिन अगर आपके इंस्टाग्राम के अंदर यहाँ पर प्ले स्टोर में अपडेट आया होगा आपको ज़रूर से अपडेट कर लेना। चलिए मैं अपडेट ही कर लेता हूँ, ठीक है। जैसा कि यहाँ पर ये अपडेट हो रहा है, ज़रूर से आपको अपडेट करना है। अगर आप क्लियर कैसे करके अपडेट करते हो 100% यह प्रॉब्लम रिजॉल्व हो जाएगा। जब आप इंस्टाग्राम पर रील वीडियो देखेंगे उसमें आपको आवाज़ सुनाई देगा, या फिर उसे गैलरी में सेव करते हैं उसके अंदर भी आवाज़ आएगा। जब भी रील अपलोड करेंगे उसमें भी आपको आवाज़ सुनाई देगा, ये प्रॉब्लम आपको नहीं होगा, ठीक है। अपडेट आपको रेगुलर करना चाहिए, क्योंकि बहुत सारे यहाँ पर बग आते हैं, अपडेट करने के बाद ये रिपेयर हो जाते हैं, जिसकी वजह से इंस्टाग्राम में जो भी प्रॉब्लम होता है ये ठीक हो जाता है, ठीक है। अगर आपने केस डेटा क्लियर कर दिया है, अपडेट कर लिया है, तब फिर ये प्रॉब्लम अगर सॉल्व नहीं हो रहा है, मैं आपको आखिरी सेटिंग बताऊंगा जिससे करने के बाद 101% यह प्रॉब्लम रिजॉल्व हो जाएगा, ठीक है। अपडेट करने के बाद एक बार चेक कर लीजिए, अगर तब यह प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होता है, ठीक है। मैं आपको आखिरी सेटिंग बताता हूँ। प्रोफाइल के ऊपर क्लिक करना है, थ्री लाइन के ऊपर क्लिक कीजिए, नीचे आइए। जैसे आप थोड़ा सा नीचे आते हैं, नीचे यहाँ पर देखिए ऑप्शन है हेल्प, सिलेक्ट करना है। सिलेक्ट करने के बाद रिपोर्ट ए प्रॉब्लम, तो पहले तो यहाँ से आपको एक काम करना है, रील के अंदर आइए और यहाँ से आपको क्या करना है, एक स्क्रीनशॉट लेना है, ठीक है। चलिए यहाँ से स्क्रीनशॉट लेते हैं, स्क्रीनशॉट इस तरीके से आपको लेना है, प्रोफाइल में फिर आना है, ठीक है। याद करके आपको स्क्रीनशॉट लेना है। पहले रिपोर्ट प्रॉब्लम में आइए, फिर यहाँ से आपको क्या करना है, गो बैक एंड चेक फ़ोन, ठीक है। इसे यहाँ से बंद करते हैं। रिपोर्ट प्रॉब्लम के ऊपर क्लिक करना है, इंक्लूड एंड कंटिन्यू, इसके ऊपर क्लिक कीजिए। जो आपने स्क्रीनशॉट लिया था वो आपको यहाँ पर अपलोड करना है, ठीक है। यहाँ से अपलोड के ऊपर क्लिक कीजिए, गैलरी ओपन हो जाएगा। गैलरी से ये स्क्रीनशॉट सिलेक्ट कर लीजिए और ये पहला वाला स्क्रीनशॉट हटाना है, ठीक है। पहले से यहाँ पर एक स्क्रीनशॉट ऐड हो जाता है। स्क्रीनशॉट यहाँ पर ऐड करने के बाद आपको यहाँ पर एक मैसेज लिखना है। क्या लिखना है, देखिए आपको लिखना है, रेस्पेक्टेड इंस्टाग्राम टीम, आई कांट हियर एनी रील्स इन माई इंस्टाग्राम अकाउंट, प्लीज़ फिक्स दिस प्रॉब्लम। फिर नीचे माई इंस्टाग्राम आईडी और यूज़र नेम, आपको नीचे अपना इंस्टाग्राम आईडी या फिर यूज़र नेम आपको लिखना है। ये लिखने के बाद आपको यहाँ से करना है सेंड, ठीक है। जैसा आप सेंड करते हैं ये रिक्वेस्ट इंस्टाग्राम टीम के पास सेंड हो जाएगा। फिर विद इन 24 आवर्स के अंदर आपको इंस्टाग्राम के अंदर ही एक नोटिफिकेशन मिलेगा। कहाँ पर नोटिफिकेशन मिलेगा, यहाँ पर आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा।
और उस नोटिफिकेशन के ऊपर क्लिक करके एक बार इंस्टाग्राम ऐप को अपडेट कर लेना है। फिर यह प्रॉब्लम आपका जो है रिजॉल्व हो जाएगा। तो मैंने आपको आखिर तक का प्रोसेस 50 या 100% यह प्रॉब्लम रिजॉल्व हो जाएगा। इंस्टाग्राम रील अगर आप देख रहे हैं उसमें आपको आवाज़ सुनाई देगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा, वीडियो से कुछ भी सीखने को मिला हो, ज़रूर उसके वीडियो पे लाइक करना, शेयर करना। आपका दिन शुभ हो। जय हिंद।